भारत की जानिब से छोड़े गए सैलाबी रेले ने पाकिस्तान की बेशतर दरिया अपनी लपेट में ले लिया, जिसके बाइस आसपास की मुतादिद आबादियाँ ज़ेर आब आ गईं। इसी तरह मुल्तान में दरियाए चनाब में आने वाले सैलाबी रेले से निमटने के लिए मुल्तान की ज़िला इंतज़ामिया ने तमाम तर इंतजामात को मुकम्मल कर लिया। ब्रेजंग पॉइंट भी लगा दिए गए। इसी हवाले से मजीद जानते हैं अली हसन से, जो इस टाइम अकरम खान बलोच नाइब सदर अंजुमन फाजरान जनूबी पंजाब के साथ मौजूद हैं। जी अली, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, मुल्क भर की तरह मुल्तान में भी सैलाबी सूरत हाल के हवाले से जो है वो रेड अलर्ट जारी है। इसी हवाले से अगर मुल्तान की बात की जाए तो मुल्तान में जो है वो 11 लाख क्यूसिक का जो सैलाबी रेला है वो यहाँ पे मुल्तान से गुजरेगा और दरियाए चनाब से होता हुआ जो है वो मुख्तलिफ जो मुतअद्दिद आबादी हैं आसपास की, उसको जो है वो अपनी लपेट में लेगा। इसी हवाले से अगर इंतज़ामात की बात की जाए तो ज़िला इंतज़ामिया की जानिब से जो है वो तमाम तर इंतज़ामात मुकम्मल कर लिए गए हैं। इसी हवाले से तमाम तर गुफ्तगू करने के लिए जो हमारे साथ सियासी और समाजी शख्सियत हमारे साथ मौजूद हैं, अकमल खान बलोच साहब हमारे साथ मौजूद हैं, जो कि नाइब सदर भी हैं अंजुमन ताजरान के जनूबी पंजाब के। इनसे बात करेंगे। सर, क्या कहेंगे, मुल्क भर में जो है वो सैलाबी सूरत हाल के हवाले से जो है वो रेड अलर्ट जारी है और मुल्तान की अगर बात की जाए तो दरियाए चनाब के हवाले से जो है वो काफ़ी बड़ा जो है वो रेला गुजरने का जो है वो इम्कान है। 11 लाख क्यूसिक का जो सैलाबी रेला है वो गुजरेगा। लेकिन अगर दरियाए चनाब की कैपेसिटी की बात की जाए तो 6 लाख से तकरीबन 7 लाख जो कैपेसिटी है वो दरियाए चनाब की बताई जा रही है। तो क्या कहेंगे इस हवाले से, जो है मुल्तान के लिए एक बड़ा चैलेंज है, मुल्तान की इंतज़ामिया के लिए बड़ा एक चैलेंज है, तो क्या कहेंगे इस हवाले से? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहले तो मैं बहुत ज़्यादा इंतज़ामिया को खिराज तहसीन पेश करूँगा। जिस तरह से मुल्तान इंतज़ामिया जो है वो मुकम्मल तौर पर मुल्तान की शहरी आबादियों को और दीगर इलाका जात को बचाने के लिए वो अपनी कोशिशें जारी हैं उनकी। पहली बात तो ये है कि दरियाए चनाब का जो पुल है, जो शेरशाह वाला पुल है, ये पुल अंग्रेज़ के दौर में जो बना था वो तकरीबन 12 से 13 लाख क्यूसेक पानी वहाँ से आसानी से गुजर जाता था। तो अब इन्होंने जो दोबारा जो पुल बनाया है चनाब पर, वो भी तकरीबन कोई 11-12 लाख क्यूसेक पानी गुजरने की उसकी जो है वो कैपेसिटी है। तो जिस तरह हमारा ये हेड मोहम्मद वाला जो पुल बना था, इनको चाहिए था कि वो पुल उससे ज़्यादा बड़ा बनाना चाहिए था। हर बार जब सैलाब आता है तो उस पुल के साथ जो है उन्हें जो है वो शिगाफ डालना पड़ता है, तो ये जो है हर बार नुकसान होता है और वहाँ पे जो गाँव हैं और काफ़ी आबादियाँ हैं वो ज़ेर आब आती हैं। और इस बार भी झोंक वैंस और दीगर इलाका जो है वो ज़ेर आब आया हुआ है। तो मेरी ये गुजारिश थी कि हुकूमत पंजाब से कि जिस तरह आपको पता था कि इतनी बड़ी जो है सैलाबी रेला आ रहा है और वो आप रावी के अंदर भी आया है, इससे पहले जो है वो सियालकोट के भी हालात हुए, तो इन सब को चाहिए था कि ज़बरदस्ती जो है वो लोगों को इन जगहों से उठाना चाहिए था। और जिस तरह जो हमारे जो गोदाम है खुराक के, जैसे गंदम के हैं, चावलों के, अब अपर पंजाब में ज़्यादा चावलों की जो है काश्त की जाती है, अब इस तरह जो है वहाँ पे चावल और गंदम जो है बहुत बड़ी तादाद में जो है वो ज़ेर आब आए हैं, बर्बाद हुए हैं गोदाम सारे। तो इनको चाहिए था, उनको सबसे पहले खुराक को जो है वो एक अच्छा जो है ना सेफ़ जगह पर रखना चाहिए था। अब मुल्तान इंतज़ामिया जो है इन्होंने पहले से ये स्टेप लिया हुआ था। तो अब आप देखिएगा पंजाब भर के अंदर जो है गंदम बहुत महंगा होना शुरू हो जाएगा, आटा जो है वो महंगा होना शुरू हो जाएगा, चावल महंगा होना शुरू हो जाएंगे। और ऊपर से जो है ना हुकूमत ने बम और गिरा दिया कि जिसके ऊपर पेट्रोल तो सस्ता इन्होंने करने का कह दिया, दीगर चीज़ों को इन्होंने और महंगा कर दिया है। तो अवाम वैसे पिस रही है। अब इनको हुकूमत पाकिस्तान को चाहिए कि ये जो है ना पाकिस्तान में पंजाब, खुसूसन पंजाब के अंदर कम से कम 6 माह बिजली के बिल माफ़ किए जाएँ, 6 माह तक, और 6 माह गरीबों तक इस तरह राशन पहुँचाया जाए जिसका बिल्कुल शफाफ तरीका हो। उस शफाफ तरीके से ये लोगों के घरों तक पहुँचे और अपना राशन पहुँचाए। जहाँ देखा जाता है कि मुल्तान में जो है वो 10 साल बाद जो है वो इतना बड़ा सैलाबी रेला जो है वो मुल्तान से गुजर रहा है। और मुल्तान की अगर इंतज़ामिया की बात की जाए तो इंतज़ामिया की जानिब से जो इंतज़ामात किए गए हैं, तकरीबन 4 लाख लोगों को जो है वो रेस्क्यू करने का हदफ है। और ये टाइम की अगर बात की बड़ा कम टाइम है, 4 लाख लोग जो हैं उनको रेस्क्यू करना है। तो इंतज़ामात के हवाले से बताएँ कि इंतज़ामात के हवाले से क्या कहेंगे। जो इंतज़ामिया जो है उनके जो इंतज़ामात है अपनी तरफ से तो मुकम्मल कर लिए गए हैं, लेकिन आप बताएं कि इंतज़ामात के हवाले से किस तरह देखते हैं? सर, ये कुदरती आफत है। मैंने पहले अर्ज़ की कि मुल्तान की जो इंतज़ामिया है वो भरपूर जो है अपनी कोशिश कर रही है, जिसमें मैं खिराज तहसीन पेश करना चाहता हूँ 1122 को, जिसने बड़ी मेहनत से जो है हम देख रहे होते हैं कि उन्होंने लोगों को रेस्क्यू किया और ऐसी ऐसी जगहों से उन्होंने रेस्क्यू करके जो है ना वो जो है वो उनको एक महफूज जगह पर पहुँचाया है। तो हमें चाहिए सर कि मुल्तान की इंतज़ामिया के
साथ हम आवाम को भी खड़ा होने चाहिए, आवाम भी उनके साथ खड़ी होनी चाहिए। एक मामला है कि जो हमारे ताजरान हैं या दीगर लोग हैं, मैं अभी वीडियोस देख रहा था अपर पंजाब की, जहां पर वो कह रहे हैं कि मरियम साहबा की अगर तस्वीरें लगेंगी तो तब जो है ना खाना दिया जाएगा, अगर नहीं लगेंगे तो ये खाना जो है आप तकसीम नहीं कर सकते। तो मेरी इंतज़ामिया से गुजारिश है, तो ये वक्त हमारा सियासत का नहीं है, ये वक्त हमारा इमदाद का है, गरीबों की मदद का है, और उन नादार लोगों की जहाँ पर जो है ना ये सैलाब आया है, तो यहाँ पर कोई सियासत ना चमकाई जाए। हमारे लिए पंजाब भी जो है वो भी हुकूमत पंजाब जो है वो भी हम उसको काबिल इज़्ज़त है, हमारे लिए काबिल दीद है, लेकिन इस तरह के जो हथकंडे हैं वो ना अपनाए जाए। सियासत अपनी जगह पर और मज़लूमियत की जो मदद है वो अपनी तरफ। बिल्कुल, अकबल खान बलोच साहब हमारे साथ मौजूद थे, जो कि बता रहे थे कि 11 लाख क्यूसी का जो सैलाबी रेला मुल्तान से गुजर रहा है और मुल्तान में जो है इस वक्त रेड अलर्ट जारी है, और यहाँ पर जो तमाम इंतज़ामिया के जो इदारे हैं वो हाई अलर्ट हैं, और यहाँ पर जो 4 लाख लोगों को रेस्क्यू करने का हदफ है वो इंतज़ामिया की जानिब से जो है वो जारी है। और यहाँ पर जो दरिया चनाब है, हेड मोहम्मद वाला है, उसको जो है मुकम्मल तौर पर सील कर दिया गया, और जो ट्रैफिक डाइवर्शन है उनको जो है वो शेर शाह की जानिब जो है वो मोड़ दिया गया। और इनका कहना ये है कि मुल्तान इंतज़ामिया की जानिब से जो है वो जो सैलाबी रेला गुजर रहा है उसके लिए जो है वो निमटने के लिए तमाम तर इंतज़ाम जो है मुकम्मल कर लिए गए हैं। जी।